हेलो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम देखते हैं ऑस्कल्टेशन साइट्स ऑफ हार्ट के बारे में। आज के सेशन में हम देखेंगे कि हमारे हार्ट में कुछ लोकेशंस होती हैं स्पेसिफिक, जिनको हम फिजिकल एग्जामिनेशन में ऑस्कल्टेट करते हैं मेनली। आज हम उन साइट्स के बारे में देखेंगे, वो साइट्स के क्या क्या नाम होते हैं और वो स्पेसिफिकली जो भी साइट्स होती हैं उनकी लोकेशन क्या है। अब हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम देखेंगे साइट्स ऑफ ऑस्कल्टेशन। हम पहले सबसे पहले देखेंगे कि वो कौन कौन से स्पेसिफिकली 6 साइट्स है जहाँ पे हम हार्ट को ऑस्कल्टेट करते हैं, उनके क्या क्या नाम। सबसे पहला हमारा आता है एओर्टिक वाल्व एरिया। एओर्टिक वाल्व एरिया वो एरिया होता है जहाँ पे हमारा एओर्टिक वाल्व प्रेजेंट होता है हार्ट में। सेकंड हमारा आता है पल्मोनिक वाल्व एरिया। पल्मोनिक वाल्व एरिया का मतलब हमारा क्या होता है, वो पल्मोनिक वाल्व जो हमारा पल्मोनरी आर्टरी के लिए ओपन होता है। ठीक, अगला आएगा अप्स पॉइंट। अप्स पॉइंट हमारा वो पॉइंट होता है जहाँ पे बंडर ब्रांचेस आके हमारी नर्व्स आके मिलती हैं, उस पॉइंट को हम अप्स पॉइंट बोलते हैं। हमने एक डिजीज कंडीशन भी कभी सुनी होगी, अप्स पाल्सी, जो कि इसी में जो नर्व प्रेजेंट होती है उनकी डैमेज की वजह से क्रिएट होती है। अगला आएगा ट्राइकस्पिड वाल्व एरिया। अगला आएगा मिट्रल वाल्व एरिया। लास्ट हमारा आएगा गिब्सन्स एरिया। हमारे मेनली ये 6 पॉइंट होते हैं या 6 साइट्स होती है जहाँ पे हम ऑस्कल्टेट करते हैं मेनली हार्ट को। ठीक है, अब हम देखेंगे करके इन 6 साइट्स की लोकेशन। मेनली अगर हमें ऑस्कल्टेट करना है तो हमें ये 6 साइट्स कहाँ कहाँ पे मिलेंगी। सबसे पहला हमारा आएगा ऑस्कल्ट एओर्टिक वाल्व एरिया। एओर्टिक वाल्व एरिया की हमारी जो लोकेशन है वो होगी सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस, राइट एक्सटर्नल बॉर्डर। जैसा कि हम इस पिक्चर में देख सकते हैं, वहाँ जहाँ पे ए लिखा हुआ है, ये जो हमारा पॉइंट है ए, ये जो हमारा ए लिखा है हमारा, यही हमारा है एओर्टिक वाल्व एरिया। जैसे हम देख सकते हैं राइट वाल्व राइट एक्सटर्नल बॉर्डर के कॉर्नर, मतलब राइट एक्सटर्नम के राइट साइड के बॉर्डर पे लाई कर रहा है। दूसरा सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस है, जैसा कि हम इस पिक्चर में भी देख सकते हैं। हम देखते हैं कि मतलब ये एकदम बॉर्डर पे आ रहा है और दूसरा सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस पे आ रहा है। ठीक है, सेकंड नंबर आएगा पल्मोनिक वाल्व एरिया। जो पल्मोनिक वाल्व एरिया की लोकेशन है वो है सेकंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर। हमारा ये जस्ट अपोजिट साइड पे प्रेजेंट होता है एओर्टिक वाल्व एरिया के। एओर्टिक वाल्व एरिया होता है सेकंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस, ये होता है सेकंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, जैसा कि इस पिक्चर में देखते हैं यहाँ पे पी लिखा हुआ है। ठीक है, अब अगला हम देखेंगे, अगला होगा हमारा अप्स पॉइंट, थर्ड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर। हमारा ये लाई करता है थर्ड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर के कॉर्नर पे। जैसा हम इस पिक्चर में जहाँ पे जो ई लिखा हुआ है हमारा, यही होता है हमारा अप्स पॉइंट। ठीक है, अगला हमारा आएगा ट्राइकस्पिड वाल्व एरिया। ये हमारा लाई करता है फोर्थ लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर। जैसा कि हम देख सकते हैं हमारे टी लिखा हुआ है, यही हमारा आता है ट्राइकस्पिड वाल्व एरिया। ये हम देख सकते हैं हमारा ये फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में आता है और ये एकदम बॉर्डर पे प्रेजेंट होता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आएगा मिट्रल वाल्व एरिया। मिट्रल वाल्व एरिया का मतलब हमारा होता है जहाँ पे हमारा मिट्रल वाल्व प्रेजेंट होता है अंडर द हार्ट। ये उसको हम यहाँ पे उस पार्ट को लोकेट करते हैं। हमारा इसकी लोकेशन है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट मिड क्लेविकुलर लाइन। इसका मतलब ये जो हमारा क्लेविकल होता है उसके अगर क्लेविकल के मिडिल से हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो हमारा मिडिल उस जब वो नीचे आएंगे तो हमारा फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के लेवल पे हमें ये मिट्रल वाल्व एरिया मिलेगा। ठीक, नेक्स्ट आएगा हमारा गिब्सन्स एरिया। गिब्सन्स एरिया हमारा लाई करेगा लेफ्ट फर्स्ट इंटरकोस्टल, मतलब हमारे फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस में ही लेफ्ट साइड पे प्रेजेंट होता है, इसे हम बोलते हैं गिब्सन्स एरिया। ठीक है, ये हमारा गिब्सन्स एरिया होता है। गिब्सन्स एरिया में हमारा जो पीडीए लिखा हुआ है, पीडीए का हमारा मतलब होता है पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस। हमारी ये डिजीज होती है जब हमारा प्रेशर जो होता है वो हमारा पल्मोनरी आर्टरी में हायर हो जाता है, तो हम उसे बोलते हैं पीडीए। पेटेंट जो हमारी डिजीज होती है, इसमें जो मरमर साउंड होती है वो हमें इसी गिब्सन्स एरिया में ही सुनाई देती है। अगर किसी को पीडीए डिजीज होगी तो हमें गिब्सन्स एरिया में ही पता चल जाता है ऑस्कल्टेट करके ही कि
कंफर्मेशन के लिए हम दूसरे डायग्नोस्टिक मेथड यूज़ करते हैं, बट हमारा पीडीए अगर है तो किसी को हमें डिफरेंस एरिया में उसकी मरमर साउंड सुनाई देती है। ठीक है, हमने आज के सेशन में कुछ स्पेसिफिक एरियाज देखे, उसका उनकी लोकेशंस देखी कि वो कौन कौन से लोकेशंस पे लाई करते हैं। ठीक है, आज हम यहीं पे एंड करते हैं। थैंक यू।